आपका नाम पढ़ लीजिए, आप क्या नाम है? मेरा नाम नागराज गौड़ा और मैं कर्नाटक से साइकिल यात्रा पे आया हूँ। कर्नाटक से साइकिल यात्रा में, ये देखो इनकी साइकिल। हाँ जी, हाँ जी। इस पे लिखा हुआ है हाँ वर्ल्ड पीस, वी आर यूनिवर्सल, पानी बचाओ हरियाली बढ़ाओ, इंसानियत की जिंदगी है, अपने ईश्वर को सदा याद रखो। हाँ जी। अच्छा, तो बाबा आप कर्नाटक से इतनी दूर आपका क्या क्या करने, मतलब हाँ, क्या? मैं क्या है, शांति यात्रा, वर्ल्ड पीस, सनातन धर्म, अच्छा, गौ सेवा, विश्व शांति, पानी बचाओ हरियाली बढ़ाओ, इस तरह मैं मैसेज लेके निकला हूँ। ये अपनी तरफ से। अच्छा, अब मैं जो यहाँ बैठा हूँ ना, ये बटुक भैरव मंदिर है, दिल्ली कनॉट प्लेस जंतर मंतर के पास है। ये मंदिर है ना 300 साल पुराना। ये राजस्थान गवर्नमेंट का प्रशासन में आता है। और इस मंदिर को जयपुर का महाराज जी जय सिंह जी ने ये जंतर मंतर, ये मंदिर और बंगला साहिब गुरुद्वारा इन्होंने दान में दे दिया था। और यहाँ ये 300 साल पुराना मंदिर है। 300 साल। और पहले यहाँ कुछ नहीं था, हम सुना है। और यहाँ एक कुआं भी था। और यहाँ से जयपुर को सुरंग भी है राजाओं का, लेकिन वो सब पुराने ज़माने का है, अब हमको मालूम नहीं, क्योंकि मैं खुद कर्नाटक का हूँ। मैं यहाँ जब जब दिल्ली आता हूँ ना, मैं इस मंदिर में रुक जाता हूँ। और यहाँ थोड़ा भगत लोगों का भीड़ नहीं होता। वजह क्या है, ये हमारा जो मंदिर का हेड है ना, वो लोग और पुजारी लोग थोड़ा प्रचार प्रसार किया नहीं, इसीलिए अब इस मंदिर में बहुत कम आता है लोग। और दूसरे दिल्ली की कनॉट प्लेस मंदिर बोला तो बहुत बहुत होना चाहिए। और दूसरी क्या है, देखो कितनी जगह है, कितनी जगह है देखो कनॉट प्लेस में। मैं दिखा रहा हूँ बाबा के घर। हाँ देखिए, हाँ देखो देखो। इसीलिए यहाँ क्या है, थोड़ा प्रचार प्रसार हो गया ना। अभी अभी कल यहाँ भंडारा हुआ, वो भी 26 साल के बाद। हाँ, मंदिर की तरफ से हुआ है। ये सारे टेंट है ना, ये शेड। और वो आप शिव मंदिर देखा ना, ये सारे भगत लोगों ने बनाया है, ऐसे मंदिर वालों से नहीं है। भक्त लोग पूजा करने आता है ना, उनकी वजह से ये सब हुआ है। वहाँ कमरा भी बनाया है भक्तों ने। इसीलिए हमारा भी ये उम्मीद है आगे ये यहाँ 2 पुजारियाँ रहता है, एक चतुर्वेदी जी, एक मीणा करके 2 पुजारी है। और चल रहा है मंदिर। सवेरे खुलता है 7 बजे या 6:30 बजे, और 12 बजे से पहले बंद हो जाता है। और फिर शाम को 5 बजे खुलेगा और 8-9 तक बंद हो जाता है। एक पुजारी यहीं रहता है, एक पुजारी घर चले जाता है। इसी तरह हमारा बटुक भैरव मंदिर यहाँ चल रहा है। हम उम्मीद करता है प्रचार प्रसार ज्यादा हो, यहाँ भीड़ भाड़ हो, इस तरह होना चाहिए। जय भैरवनाथ की जय। दिखा दो मंदिर, आप अपने आपको जो जो जानकारी है मंदिर के हाँ, बारे में। आइए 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 बाबा के दर्शन कराओ। आइए आइए। जय भैरवनाथ की जय हो, जय हो भैरवनाथ की जय हो। और क्या क्या बाबा यहाँ मंदिर में? यहाँ मंदिर में बाबा का ये कब की मूर्ति है बाबा की? 3 साल से ये 300 साल विराजमान है। 300 साल तो पुराना है। ये अपने उद्भव है, उद्भव बटुक भैरव मंदिर। हाँ जी, राजा जय सिंह जी ने ये दान दे दिया था, इसलिए ये बहुत प्रसिद्ध है। लेकिन लोग यहाँ बहुत बड़े भक्ति से आता है, ये मैंने देखा। क्योंकि मैं भी यहाँ दिल्ली में पहले मैं दिल्ली में ही था, फोटोग्राफर था मैं। अभी थोड़ा यात्रा में 6-7 साल से ऑल इंडिया टूर कर रहा हूँ मैं। इतना मैं जानता हूँ और ज्यादा मैं नहीं जानता। जय हो भैरवनाथ की। बता दो क्या क्या है यहाँ पे, आप बता दो माइक में। देखो ये है तुलसी का पेड़, तुलसी माता।
ये अश्वत्थ वृक्ष। अच्छा, और यहाँ देखो ये पीछे क्या है बाबा, पीछे सारा कौन सी, पीछे जगह ये जंतर मंतर है। अच्छा पीछे जंतर मंतर हाँ, है। जंतर तब भी लोग मंतर। नहीं आ रहे थे, इतनी आप- फेमस जगह होने के बावजूद भी हाँ, लोग आप नहीं आ रहे ऊपर से ले सकते हो फोटो। हाँ। देखो ये है, ये शिव जी का प्रिय बिल्वपत्र पेड़, बिल्वपत्र। अच्छा, हाँ जी, बेलपत्र। हाँ बेलपत्र, बेलपत्र बोलते हम, बिल्वपत्र बोलता है। अब देखो ये गणेश मूर्ति को बिठाना है यहाँ अच्छा, इस मंडप में, तैयारी चल रही है। तैयारी कर रहे हाँ, ये देखो नवग्रह, नवग्रह। हैं। अच्छा, नवग्रह। और ये देवों का देव महादेव का शिवलिंग है। अच्छा, हाँ जी, आप चलो बाबा ऊपर चलो। हाँ। ये जंतर मंतर देखो, इधर जंतर मंतर यहाँ से दिखेगा। देखो पब्लिक बहुत ज्यादा है। हाँ, और मंदिर में कोई नहीं आ रहा। हाँ देखो, यही आश्चर्य बात, वजह क्या है मैंने बताया ना, यहाँ प्रचार प्रसार कम है, और यहाँ भी एक एंट्री कर दिया ना, हाँ, डायरेक्ट लोग आएगा। लेकिन ये तो हमारा सरकार या पुरातत्व विभाग वालों ने सोचना चाहिए। शिव जी का मूर्ति है। ये 9 ग्रह हैं बाबा, ये 9 ग्रह हैं। क्या बात है, इतना बढ़िया मंदिर, और यहाँ पे एक जना नहीं है, मैं हैरान हो गया। तो उसको मंदिर को उनका नाम फैलाएं, मैं तो कह रहा हूँ बाबा का आशीर्वाद रहे, यहाँ पे लोग आए, पीने का भीड़ लगी रहे। हाँ वहाँ टॉयलेट रूम है, हाँ, जय पानी का कोई दिक्कत नहीं है। हाँ। बड़ी आश्चर्य की बात है बाबा। ये इसकी एंट्री है बाहर से। हाँ, रोड है। ये यहाँ से जनपद रोड है, और बताओ सारे ऑफिस है गवर्नमेंट, और यहाँ पे कोई आ नहीं रहा। बड़ी हैरानी की बात है। ये मैं बोर्ड आप देख लीजिए, अभी इसकी मैं फोटो भी डाल दूंगा। ये देखिए, ये मंदिर की एंट्री है। हाँ, गेट है पीछे वाला। ये जंतर मंतर है पूरा सारा पीछे। और बताओ, अगर एक जंतर मंतर से गेट निकल जाए यहाँ पे, तो मंदिर में कितने लोग आए, और यहाँ पे एक भी लोग नहीं आ रहा, बताओ। और ये देखो मार्केट है यहाँ। हाँ, ये साइड में जनपद मार्केट है। मार्केट जनपद हाँ भवन। हाँ, और ये देखो राजस्थान शासन का लिखा है, देखो, अच्छा ये राजस्थान। राजस्थान सरकार। हाँ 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 हाँ, नई दिल्ली शिव भैरव जी। हाँ, ये देखिए जी मंदिर के बारे में, मंदिर का इतिहास। इस मंदिर का निर्माण राजस्थान राज्य के जयपुर रियासत के तत्कालीन महाराजा सवाई जयसिंह द्वारा कराया गया था। यह मंदिर जंतर मंतर के अंदर पूर्व दक्षिण कोने में स्थित है। इस मंदिर में भैरव जी विराजमान है। वर्तमान में यह मंदिर राजस्थान सरकार देवस्थान विभाग के अधीन प्रबंधित व नियंत्रित मंदिर होकर कार्यालय सहायक आयुक्त देवस्थान विभाग वृंदावन के अधीन है। जय भैरवनाथ। अब देखो जी, भैरव बाबा की कितनी महिमा है। लोग कितने कितने, आप देखो पुराने किले वाले मंदिर में, कालका जी वाले मंदिर में कितने लोग जाते हैं। और भैरव बाबा का ये बटुक भैरव रूप है, शिव जी का जो छोटा बाल रूप। जब माँ काली अपने उग्र रूप में आई थी, तो बाबा ने एक अपना बालक का रूप, 8-9 साल के बालक का रूप धारण किया था, तो ताकि माँ का गुस्सा शांत हो जाए। तो बाबा का रूप देख के माँ काली शांत हो गई थी। अब ये देखो, मैं बड़ा उदास हूँ ये देख के। मेरा तो बाबा का बहुत बड़ा भगत हूँ, और मेरे को बड़ा दुख हो रहा है। मंदिर में कोई नहीं आ रहा, ना कोई हाथ जोड़ा, ना कोई आरती, ना कोई जोत जली हुई है। और ये चलो, मैं चाहूंगा आप ये ज्यादा से ज्यादा ये इस वीडियो को शेयर करो, ताकि इस मंदिर में लाइन लग जाए। मैं तो कह रहा हूँ बाबा के दरबार पे भीड़ लग जाए। और आज 2 नवंबर है, और 22 नवंबर को भैरव जयंती है, और 22 नवंबर को मैं तो कह रहा हूँ यहाँ पे लोग ही लोग आए। पर बड़ी आश्चर्य की बात है, और मेरे को बड़ा दुख से कहना पड़ रहा है कि बाबा के दरबार पे कोई नहीं है। चलो, क्या पता बाबा का आशीर्वाद रहे, तो यहाँ पे भीड़ लग जाए और मंदिर बढ़िया हो जाए। इस मंदिर में भी और मंदिरों की तरह लाइनें लगे, जैसे आपका पुराना किला वाला मंदिर है, कालका जी वाले मंदिर है। लोग लाइन लग रहे थे, पार्किंग नहीं मिलती वहां पे लाइनों में। और यहाँ देखो, मैं लोगों को मालूम नहीं है भैरव मंदिर का है, मतलब लोकेशन में भी आज मैंने देखा, तो बड़े चलो दुख की बात है। चलो, मैं चाहूंगा ये मंदिर का प्रचार हो, और बाबा बटुक भैरव के आशीर्वाद से इस मंदिर में लोग ही लोग आए। आप एक चीज जान लो, आप अगर बाबा बटुक भैरव की पूजा करते हैं, तो आप 8-9 भैरव आपसे वैसे ही खुश रहेंगे। बटुक भैरव जी की इतनी वो कृपा है। ये बाल रूप है। जो बाबा बटुक भैरव की पूजा करता है, उनसे बाबा बटुक भैरव बहुत जल्दी प्रसन्न होने वाले हैं, क्योंकि ये बाल रूप में है। बाबा का आशीर्वाद रहे, खूब लोग आए यहाँ पे, कृपा रहे बाबा की। हाँ जी पंडित, बोलो, माइक ले लो। मैं भी बटुक भैरवनाथ का भक्त हूँ, और ऑल इंडिया साइकिल टूर कर रहा हूँ।
मुझे राजस्थान सरकार से और पुरातत्व विभाग मंदिर का इन लोगों से ये विनती है। मुझे भी आश्चर्य होता इतनी बड़े जगह में यहाँ लोग नहीं आता ज्यादा, इसीलिए आप लोग यहाँ 2-3 लोगों को व्यवस्था कीजिए और हमेशा टाइम टू टाइम दरवाज़ा खोलने का व्यवस्था करो। अब एक ही आदमी था यहाँ पहले, वो कहाँ कहाँ एक आदमी ये संभाल सकता है क्या? नहीं हो सकता। इसीलिए अभी फिलहाल 2 है, फिर भी आप यहाँ 4 लोगों को रख दीजिए, ये हमारा विनती है। भारत माता की जय, बटुक भैरवनाथ की जय। बाबा ये तो बड़ी नाइंसाफी है यार। नौकरी, हाँ इसीलिए इन्होंने इसको ज्यादा प्रचार प्रसार किया नहीं। मैं तो हैरान हूँ पंडित जी, यहाँ कोई आता नहीं है। मैं तो एक इंसान नहीं देखा मेरे को यहाँ पे। अंदर की बात है। महादेव महादेव महादेव। जय बाबा।